फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं यहाँ पे एम्प मीटर है और एम्प मीटर जो है इसी में प्रॉब्लम आई थी और इसकी प्रॉब्लम की वजह से मुझे काफ़ी प्रॉब्लम आई है कि मुझे लगा ये मोटरसाइकिल स्टार्ट नहीं हो रहा है कि प्रॉब्लम कहाँ पे आई है। तो हुआ यूँ कि मैं इसका बल्ब चेंज करना था, मैंने इसका बल्ब ख़राब हो गया था, तो इसका बल्ब ठीक करने के लिए मैंने इसको निकाला था। ये देखिए मैं इसको पहले ही निकाल चुका हूँ। और अगर आपको ये पता करना है कि इसको किस तरह से निकालना है तो वो मुझे कमेंट करके बताइए कि ये निकालने की टेक्निक मुझे बताएं कि किस तरह से निकालना है, तो मैं आपको वो बता दूंगा और उसके ऊपर भी वीडियो एक बना दूंगा। मैंने इसको जैसे ही इसको निकाला बाहर और इसमें निकालने के बाद आप देख सकते हैं कि इसमें निकालने के बाद जो ये इसकी वायर होती हैं, जो यहाँ पे ये वायर इसमें नट लगे हुए हैं, यहाँ पे ये बल्ब है और ये नट लगे हुए हैं, तो ये नट इसके साथ टच हो गया। जैसे ही यहाँ टच हुआ है और टच होने के बाद इसमें स्पार्क हुआ काफ़ी, और स्पार्क इतना ज़्यादा था कि ऐसे लग रहा था जैसे वायरिंग सड़ जाएगी पूरी, तो काफ़ी स्पार्क हुआ। तो उसके बाद से ये इसमें कोई भी, जैसे अभी इसमें प्रॉब्लम है वही मैं बताऊंगा, आपको दिखाता हूँ। तो ये स्टार्ट नहीं हो रहा था, इग्निशन वगैरह सब ऑफ थे इसके, कोई भी इसमें साइन नहीं आ रहा था। मैं इसको ऑन भी कर रहा था तो ऑन करने के बाद भी इसमें कोई लाइट नहीं थी, कुछ नहीं था, कहीं भी लाइट नहीं चल रही थी। मेरी सभी लाइटें, इंडिकेटर सभी ये बंद हो चुका था, तो कुछ भी काम नहीं कर रहा था। और फ्रेंड्स, जब मैंने ये देखा कि ये कोई भी इग्निशन वगैरह या मेरे कोई भी इंडिकेटर या कुछ भी हॉर्न वगैरह नहीं चल रहा है, तो मुझे ये लगा कि मैं क्यों ना फ्यूज चेक करूं, जो मेरे मोटरसाइकिल के फ्यूज हैं कि फ्यूज उड़ गए होंगे। तो मैंने जैसे ही इसमें मुझे लगा कि फ्यूज इसके सारे उड़ चुके हैं, और मैंने जैसे ही अपना ये जो फ्यूज बॉक्स है, जो टूल बॉक्स भी है हमारा, तो जैसे उसको खोला और खोलने के बाद मैंने अपने सभी फ्यूज चेक किए। जैसे कि इसमें नंबर वाइज लिखा होता है कि कौन सा फ्यूज कहाँ पे लगा होता है। तो ये देखिए मैं आपको अच्छे से दिखाता हूँ, इसमें ये नंबर वाइज लिखा हुआ है सभी में कि कौन सा फ्यूज है जो वो किस चीज़ का है। तो ये देखिए सभी ये लिखे हुए हैं यहाँ पे। तो मैंने सारे फ्यूज चेक किए और फ्यूज चेक करने के बाद मुझे ये भी सभी ठीक लगे। और फ्रेंड्स, मैं आपको एक ऐसी टेक्निक बताता हूँ कि आप फ्यूज अच्छे से निकाल सकते हैं, क्योंकि अगर आप हाथ से निकालोगे इसको इस तरह से, तो हाथ से नहीं निकल पाते हैं और काफ़ी प्रॉब्लम आती है कि हम फ्यूज कैसे निकालें। जैसे ये बीच में है तो इनको कैसे निकालें, साइड में ये काफ़ी प्रॉब्लम आती है। तो इसको निकालने के एक सिंपल है कि चाबी जो है हमारी रॉयल एनफील्ड की, ये सभी के पास होती है। तो आपने सिंपल जो चाबी है उसको यहाँ पे लगाना है और इस तरह से ऊपर कर देना है। तो ये देखिए फ्यूज बिल्कुल ही ईजी टेक्निक से निकल चुके हैं। तो फ्यूज चेक करने का सबसे आसान तरीका यही है। देखिए सभी मैंने फ्यूज इसमें चेक किए तो सभी फ्यूज ठीक थे। तो उसके बाद मुझे ये डाउट हुआ कि इसमें क्या प्रॉब्लम आ सकती है। मुझे लगा मेरा एम्प जो है वही उड़ गया है, एम्प मीटर ही उड़ गया है पूरा। तो फिर मैंने काफ़ी ट्राई किया, पूरी वायरिंग वगैरह चेक की, तो उसमें चेक करने के बाद प्रॉब्लम कुछ नहीं निकली है। लास्ट में मैं प्रॉब्लम आपको दिखाता हूँ कहाँ निकली है इसमें, तो प्रॉब्लम मुझे कहाँ मिली है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि ये प्रॉब्लम जो मैंने फेस की है, ये प्रॉब्लम आप भी फेस कर सकते हो। तो लास्ट में मैंने क्या किया, मैंने ये बैटरी खोली है। तो फ्रेंड्स, लास्ट में मैंने ये बैटरी का कवर खोला। मैंने कहा बैटरी से चेक करते हैं एक बार, जो पूरा शुरू से लेके लास्ट तक जितना भी इसमें है। तो जैसे मैंने ये खोला है तो इसके खोलने के बाद यहाँ पे ये फ्यूज था। तो हमारे जो फ्यूज है वो इसके अंदर होते हैं, जो हमारा टूल बॉक्स है, और टूल बॉक्स के अंदर और दूसरा फ्यूज होता है हमारा यहाँ पर बैटरी के पास। ये देखिए यहाँ पे भी फ्यूज होता है। ये फ्यूज हमारी मेन तार से लगा होता है। और ये देखिए मैं इसको खोल देता हूँ, और 20 एम्पेयर की इसमें लगी होती है, जो 20 एम्पेयर वाला फ्यूज लगा होता है इसमें। तो यहाँ पे जब मैंने ये फ्यूज देखा है, तो ये फ्यूज निकालने के बाद चेक किया, तो मैं तभी समझ गया था कि यहीं से प्रॉब्लम आ रही है हमारे पास। तो मेरा ये फ्यूज है जो इसमें ये ख़त्म हो चुका था। ये देखिए ये बीच में से इसके गैप बन गया है, जहाँ से ये फ्यूज उड़ गया था। ये देखिए, तो मैं हमेशा एक्स्ट्रा रखता हूँ। जैसे ही मेरा ख़राब हो जाता है, एक फ्यूज ख़राब होता है, तो मैं दूसरा फ्यूज ले लेता हूँ। तो जैसे ही ये फ्यूज उड़ा है, तो मैंने दूसरा फ्यूज निकाल के यहाँ से
ये लगा दिया। और इसके लगाने के बाद सिंपल जैसे मैंने मोटरसाइकिल स्टार्ट किया, तो फ्रेंड्स उसके बाद जैसे ही मैंने मोटरसाइकिल को स्टार्ट किया है तो न्यूट्रल लाइट भी आई है और इसमें दूसरी लाइटें ये देखिए एम्प भी काम कर रही हैं सभी। ये एम्प की सुई भी हिली है जो मैंने हेडलाइट जलाने के ऊपर, और इसका बल्ब जो था वो भी जला है, सभी काम करने लगे हैं। और मैंने स्टार्ट किया है तो ये स्टार्ट भी हुआ है। तो यही छोटी छोटी जो प्रॉब्लम होती है हमारी, जो हम नहीं समझ पाते हैं कि कैसे ठीक होगा क्या होगा, तो इसी प्रॉब्लम की वजह से ही हमें काफ़ी दिक्कतें फेस करनी पड़ती हैं। तो ये वीडियो बनाने का मेन मकसद यही है फ्रेंड्स कि आप इसको किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम राइड के दौरान जो प्रॉब्लम हमें आती हैं, जो फेस करनी पड़ती हैं, उनको किस तरह से ठीक कर सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये समझ आ गया होगा और ये लगा होगा कि भी हाँ वीडियो अच्छी है। अगर अच्छी लगे तो लाइक करना, अगर अच्छी ना लगे तो डिसलाइक करना, आपकी मर्जी है। वीडियो जैसी भी लगे कुछ ना कुछ कमेंट करना। तो ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।